तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग वीडियो। तो कैसे हैं आप लोग? मैं नहीं बताऊंगा। उम्मीद आप लोग बढ़िया होंगे और मस्त होंगे। तो भाई काफी दिन बाद अभी वीडियो बना रहा हूँ। वाह क्या सीन है। थोड़ा सा पान खाया होना तो थोड़ा बहुत दिक्कत हो सकता है। तो अभी हम लोग यहाँ पे रुके हुए हैं। थोड़ा अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। सा मतलब कि आज जा रहे हैं हम लोग लफरी। अभी पता नहीं कहाँ पहुँच चुके हैं। बाकी इधर का लोकेशन आप लोग चेकआउट करो, ये देखो। बाकी उधर दोस्त लोग भी आ चुके हैं। तो चलो मिलते हैं आप लोग से उधर ही। बाकी हम लोग आज काफी मतलब कि अचानक से प्लान बना, इसके बाद हम लोग आ गए। मैं क्या करूं, फिर जॉब छोड़ दूं? तो चलो ब्लॉग वीडियो कंटिन्यू बने रहना। एंड जो लोग नए हो चैनल पे सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक कर देना। तो चलो चलते हैं और मिलते हैं। तब तक के वीडियो पे बने रहना मेरी जान। तो भाइयों अभी हम लोग पहुंच चुके हैं रेड नदी, जो कि इधर पड़ता है हम लोग का जो। तो इधर अपने भाई लोग भी है, जो कि उन लोग का सब फोटो वोटो शूट चल रहा है। बाकी इधर हमारे लंबू भाई, इधर नेम भैया, मैं बाबा टिल्लू, और इधर नंदा। इधर देख सकते हैं एकदम माफिया लुक में एकदम। सर क्या नाम है आपका एक बार? और इधर आप लोग देख सकते हैं काफी अच्छा व्यू भी है इधर। तो चलो चलते हैं और उधर का दिखाते हैं ब्लॉग। तब तक के लिए वीडियो पे बने रहना। Two minutes later. तो भाई अभी हम लोग पहुंच चुके हैं, जो कि यहाँ पे लफरी वाटरफॉल, जो कि इधर थोड़ा एंट्री गेट इधर। और अभी हम लोग जाने वाले हैं, पता नहीं कितना पैसा ले रहे हैं। बाकी चलो देखते हैं कितना पैसा लेते हैं और मिलते हैं उधर। अरे नंदा भाई हमारा हमारा मेरा तो पूछा ही नहीं छोड़ रहा, बोल रहा है मेरे वाह क्या एक्टिंग कर रहा है। को ले लो यूट्यूब में। तो भाइयों अभी हम लोग एंट्री ले चुके हैं, जो कि लफरी वाटरफॉल में। यहाँ पे 2 बाइक का 60 रुपए ले लिया गया, पूरा पोपट हो गया। भाई हम लोग को लग रहा था कि हम लोग यहाँ एक ही 2 पीस आए हैं, बाकी इधर चारों तरफ तो गाड़ियां हैं, गाड़ियां एकदम बहुत ज्यादा। उठा के पटकूंगा, उठा के। लोग ये लड़का जो बार बार ब्लॉग में आना चाह रहा, पता नहीं इसको फेमस करना पड़ेगा हमारे नंद गुरु जी को। बाकी भाई जिस टाइम का इंतजार था वो फाइनली आ चुका है, जो कि हम लोग आ गए हैं वाटरफॉल लफरी। तो चलो इधर का सीन है, आप लोग चेकआउट करो। बाकी इधर दोस्त लोग हैं। बाकी भाई लोग अभी हम लोग आ चुके हैं ऊपर के साइड, जो कि ऊपर का नजारा कुछ ऐसा है, ऐसा देखने को मिलेगा। बाकी भाई लोग इधर हम लोग का एकदम से धकाधक फोटो लिए जा रहे हैं, फोटो पे फोटो। और इधर हमारे फोटो मैन ये देख सकते हैं, इधर हमारे कैमरा मैन, इधर हमारे रानू भाई। और ओ भाई गोड ओ सर पोच दी किरिश का सुनने का गाना। One hour later. भाई हम लोग का अब ये कौन है बे? इधर से इस तरफ से पूरा फोटो वोटो शूट हो चुका है। बाकी अब जा रहे हैं दूसरे लोकेशन पे, तो वीडियो पे बने रहना। एंड तो गाइस हम लोग का फाइनली जो भी है शूटिंग वूटिंग हो चुका है। बाकी इधर बंदे लोग ग्रुप सेल्फी ले रहे, रोम रोम भाइयों, एकदम दबा के। और बाकी इधर पूरा देख सकते हैं आप लोग, इधर कुछ सुकून का नाम सुना? हाय हाय इतना सुकून। कुछ सीन भी ऐसा देखने को मिल जाता है हम लोग का। तो भाइयों और बहनों अभी हो चुका है शाम, और इधर हमको देख गया छोटा सा कुआं,
जो कि पत्थर पे बना हुआ। एंड चलो हम लोग का जो भी जितना भी फोटो शूट करना था वो कर चुके हैं। एंड मिलते हैं एंड उधर, तो ब्लॉग वीडियो में कंटिन्यू बने रहना। एंड जो लोग नए हो चैनल पे सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक कर देना। एंड अभी भी काफी लोग हैं यहाँ पे, वो भी जो कि शाम हो चुका है। तो चलो इधर बोल, हमारे भाई कुछ बोल रहे 2 शब्द सर प्लीज। तो गाइस हम लोग को जितना घूमना था वो घूम चुके हैं। एंड मैं इधर आ चुका हूँ जंगल में मंगल करने के लिए। तो आज का ब्लॉग वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड अपने भाई को भी शेयर कर देना। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत एंड लव यू ऑल।